अस्सलामुअलैकुम तमाम देखने और सुनने वाले बहन भाइयों को मेरा प्यार भरा सलाम। आज हम बना रहे हैं मज़ेदार काली चिकन कढ़ाई रेसिपी। उम्मीद है आपको ये रेसिपी पसंद आएगी। जिसके लिए मैंने लिया 1.5 कप घी। इसमें 2 दालचीनी की स्टिक ऐड की और बादियान के फूल की 2 पत्तियां तोड़ के वो ऐड की और इसमें हाफ़ kg चिकन ऐड किया। अब चिकन को हम इसमें घी में पका लेंगे और जब चिकन का कलर चेंज हो जाएगा, पानी जिसका ड्राई हो जाएगा, तो हम इसमें ऐड करेंगे एक लार्ज साइज़ की प्याज ली, उसे कद्दूकश करके वो ऐड करेंगे और प्याज को हम चिकन में घी के साथ अच्छी तरह पका लेंगे ताकि प्याज का जो कच्चापन है वो ख़त्म हो जाए। जब प्याज हमारी अच्छी तरह पक जाएगी चिकन के साथ, कलर अच्छी तरह चेंज हो जाएगा प्याज का, तो फिर हम इसमें शामिल करेंगे 3 अदद दरमियाने साइज़ के टमाटर लिए थे, तो वो पीस के ऐड करेंगे इसके अंदर। और साथ हम ऐड करेंगे 1.5 टीस्पून के करीब नमक, हाफ़ टी स्पून हल्दी पाउडर, 1 टीस्पून पिसा धनिया पाउडर और 2 टीस्पून हम ऐड करेंगे काली मिर्च का पाउडर। मसाले आप अपनी मर्ज़ी से कम या ज़्यादा ऐड कर सकते हैं। इसके साथ हम ऐड करेंगे 1 कप दही। मिक्स कर लेंगे अच्छी तरह। जब चिकन हमारा गल जाएगा, दही का पानी ड्राई हो जाएगा, तो हम इसमें शामिल करेंगे गरम मसाला पाउडर 1 टीस्पून और 2 टीस्पून हम इसमें शामिल करेंगे खुशबू के लिए कसूरी मेथी, कटी हुई हरी मिर्चें ऐड करेंगे और बारीक कटा हुआ अदरक शामिल करेंगे। सर्व करेंगे मज़ेदार काली चिकन कढ़ाई की रेसिपी को। रेसिपी आपको अच्छी लगे तो इसे ज़रूर लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें और फीडबैक ज़रूर दें कि ये काली चिकन कढ़ाई की रेसिपी आपको कैसी लगी।